इस वक्त हम लोग 250 किलोमीटर पर आवर चल रही है ना ये तकरीबन, और इसकी फुल रफ्तार जो है 455 किलोमीटर है इस वक्त। और अभी मज़ीद जो है जापानी टेक्नोलॉजी ये बुलेट ट्रेन जो है वो 550 किलोमीटर पर आवर पे इस पर एक्सपीरियंस हो रहा है। और वो उम्मीद है कि वो भी तकरीबन अगले साल यानी 2019 में 2020 में वो भी आ जाएगी। वो 500 किलोमीटर का सफ़र 1 घंटे में तय करेगी टोक्यो से ओसाका तक, सिर्फ 1 घंटे में। और लोग यहाँ पर जो है ना जहाज़ में बैठने की बजाय ज़्यादा इसको तरजीह देते हैं। और नासिर भाई इस वक्त हम लोग 250 किलोमीटर की रफ्तार है। और जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि इसकी रफ्तार जो है टोटल 450 किलोमीटर है, लेकिन चूँकि टोक्यो से ओमिया हम जहाँ से बैठे सिर्फ 27 किलोमीटर का फासला है, तो कम से कम 100 किलोमीटर का फासला हो तो ये स्पीड पकड़ती है 450। अभी चूँकि फासला बीच में डेस्टिनेशन बहुत कम है, इसलिए 250 किलोमीटर पर जा रही है। और अगले साल जो है या 2020 में ये एक ऐसी बुलेट पे वो एक्सपीरियंस उसकी रफ्तार और बढ़ाई कि 550 किलोमीटर पर आवर, यानी कि 5 से 50 किलोमीटर 1 घंटे में सफ़र करेगी टोक्यो से ओसाका, सिर्फ 1 घंटे में। 1 घंटे में अगर आप गाड़ी में जाए तो उसमें कम से कम आपको 12 घंटे लगते हैं, और जहाज़ में जाते 1 घंटे की वो होता है। लेकिन आपको एयरपोर्ट जाना है वहाँ से तो ज़्यादा जापान में लोग जो है जहाज़, अगर किसी ने 500 किलोमीटर या 800 किलोमीटर सफ़र तय करना होता है तो वो शिनकानसेन को ज़्यादा तरजीह देते हैं। इसके किराए और जहाज़ के किराए ऑलमोस्ट इक्वल है, बल्कि बाद में इसका किराया ज़्यादा महंगा होता है। तो अभी हमने ये सिर्फ इस पर बैठने के लिए, इसमें तस्वीरें बनवाने के लिए हमने ये टिकट लिया सस्ता, सिर्फ $18 का हमने टिकट लिया। इसका ज़्यादा महंगे से महंगा डॉलर इसका टिकट जो है $350 है। ये सबसे कम एक स्टेशन में जो है $18। तो हम अगले स्टेशन आप उतर जाएंगे। तो कैसा लगा शिराज? बड़ा ज़बरदस्त नासिर भाई, बस हम तो ख्वाब में सोचते थे कि बुलेट ट्रेन में आज बैठ ही गया। बड़ा अच्छा लग रहा है। वेरी गुड, चलिए अच्छा हो गया। बड़े पीसफुल लोग हैं जापानी, बड़ा अच्छा लगा यहाँ पे आके। हाँ बड़ा ज़बरदस्त है, इन्होंने हर चीज़ में बड़ा यूनिक है ये ना। देखिए क्योंकि टोक्यो में दाखिल हो गए ना तो वाली दूसरी ट्रेनें भी नजर आ रही, लेकिन इसका ट्रैक अलग है बिल्कुल। हम यहाँ खड़े थे कल, याद है? हाँ जी हाँ जी, यहाँ से मैंने बताया था जब बिल्कुल ये वो स्टेशन से गुजर रहे हैं। बड़ा अच्छा। अच्छा देखें बिल्डिंग भी बड़ी ज़बरदस्त किस्म की है, काम बड़ा अच्छा लग रहा है, बहुत ज़बरदस्त। यहाँ से ट्रेन में बैठ के आपको पता चलेगा कि जापान क्या है। अच्छा ये तो शहर के इलाके, जब हम गाँव की तरफ जाएंगे दूर 500 किलोमीटर के फासले पर आपको खेत और वो नाले दरिया कंट्री साइड नज़र आएगी, पहाड़ कंट्री साइड बड़े प्यारी नज़र आ रही है। ये भी उसके ऊपर ट्रैक है ना, इसके ऊपर है, नीचे नहीं है। 3 मंजिला ज़मीन से 3 मंजिला ऊपर है। चल इसके बगैर इसका ये हो नहीं सकता। हाँ और दूसरा शिराज इसका ये है कि मिसाल के तौर पर चूँकि जापान में ज़लज़ले बहुत ज़्यादा आते हैं ना, तो जब ज़लज़ले आते हैं तो उसमें ये होता है कि मतलब इसको ट्रैक से उतरने का डी रेल होने के ख़तरा होता है। लेकिन इसमें ऑटोमेटिक सिस्टम है कि इतने अगर मैग्नीट्यूड का ज़लज़ला आएगा तो ये ऑटोमेटिक रुक जाएगी। इसमें मैग्नेटिक सिस्टम है इसमें। इस ट्रेन में ये कि आज तक अभी जितने भी ज़लज़ले आए कोई ऐसा एक्सीडेंट नहीं हुआ इसका, बुलेट ट्रेन का जापान का। वैसे छोटे मोटे हुए, लेकिन खुदा न खासा ऐसा नहीं होगा जिसमें सैकड़ों लोग मर गए हों या हलाक हो गए, ऐसा अभी तक इसकी तारीख में नहीं हुआ है। और 1964 में जब मेरी पैदाइश हुई तो 1964 में जापान में ओलंपिक हुआ था टोक्यो में, ये जब से शिनकानसेन यहाँ पर चल रही है। उस वक्त जो है उसकी रफ्तार जो थी 200 किलोमीटर पर आवर थी, लेकिन ऐसा ऐसा इस टेक्नोलॉजी में तरक्की करते गए बढ़ाते बढ़ाते इस वक्त जो है मैक्सिमम जो 450 किलोमीटर पर आवर थे। लेकिन अगले 1.5-2 सालों में एक और उन्होंने इसकी तजर्बा कर रहे हैं, वो 5 से 50 किलोमीटर की रफ्तार से जाएगी। तो जहाज़ की ज़रूरत ही नहीं रहेगी। बिल्कुल, जहाज़ अभी भी जहाज़ में लोग कम ही जाते हैं और इसको ज़्यादा तरजीह देते हैं। ये तो जहाज़ से भी ज़्यादा कंफर्टेबल है। बिल्कुल कम। देखिए जहाज़ में जाने के लिए आपको पहले एयरपोर्ट जाना है, उसकी तैयारी करनी है, फिर सिक्योरिटी से निकलना है, बॉडी कार्ड करवाना है, फिर वहाँ से वो उड़ने में टाइम लेता है, फिर वो लैंड करेगा, फिर वहाँ से। तो ये पूरे जापान में इसकी सिस्टम है, हज़ारों ये ट्रेनें हैं यहाँ पर ना, और हर मतलब जापान के कोने कोने तक इसका ट्रैक बनाया हुआ है। और इसका ट्रैक बिल्कुल अलग है, इसका ट्रैक ही बिल्कुल अलग है। इसी वजह से आप आसानी हर जगह पहुँच जाते हैं जापान में। माशाल्लाह यहाँ जापान की तरक्की मज़ा आया काफ़ी। अभी चूँकि इस वक्त न्यू ईयर की छुट्टी है तो लोग जो है काफ़ी जो वहाँ के जो
गांव के लोग यहाँ टोक्यो की तरफ आ रहे हैं, टोक्यो में रहने वाले लोग अपने अपने गाँव की तरफ जा रहे हैं, इसलिए ट्रेनें भरी हुई हैं। ठीक है जी, ठीक है, ओके शिराज, ओके बाय करें, थैंक यू।